चिड़िया ने चिरपिंग आवाज में कहा, तुम मुझसे कह रहे हो कि हम सभी बराबर हैं, पर मुझमें तो तुम्हारी तुलना में कोई विशेष बात नहीं है। कौए ने अपनी होशियारी से कहा, चिड़िया, हर कोई अपनी खासियतों से अद्वितीय होता है। तुम आसमान में उड़ सकती हो और चींची कर सकती हो, जो कोई भी नहीं कर सकता। मेरी बात सुनो, हमें आपसी मदद करनी चाहिए। इसके बाद चिड़िया और कौवा ने मिलकर जंगल में बहुत सी समस्याओं का हल निकाला। एक बार उन्हें एक बड़ी सी समस्या आई। जंगल में पानी की कमी हो रही थी। चिड़िया ने और कौवे ने मिलकर एक तालाब बनाने का निर्णय किया। वे सभी जंगलवासी एक साथ मिलकर काम करने लगे। उनकी मेहनत से तालाब बन गया और जंगल में पुनः हरियाली बढ़ी। जंगलवासियों ने चिड़िया और कौवे की मेहनत की सराहना की और उन्हें गर्वित नजरों से देखा। इसके बाद वे दोनों ने समझा कि सच्ची मित्रता में ही वास्तविक सुख है।